हेलो दोस्तों, मेरा नाम है उस्मान मलिक। हमारे यूट्यूब चैनल पर स्वागत है दोस्तों आपका। दोस्तों आज हम बात करने वाले एक भाई की कमेंट आई है कि भाई शायद मैकेनिक ही है, सलमान अब्बासी नाम है उनका, कि भाई हम इंजन की जो फिटिंग है वो पूरी कराई है हमने, अभी न्यू इंजन बनवाया है और उसमें पूरा इंजन में ओरिजिनल काम हुआ है सारा। और फिर भी जैसे ही गाड़ी हम बाइक अपनी स्टार्ट करते हैं तो पिस्टन की आवाज़ जैसे आती है, जैसे पिस्टन टिक टिक की आवाज़ आती है, ऐसे भाई आ रही है। तो आप इसके ऊपर वीडियो बनाओ और हमें बताओ कि ये क्या फॉल्ट है। तो दोस्तों इसी ट्रिक पे आज बात होने वाली है कि ये क्या फॉल्ट है। पूरा इंजन कराने के बाद भी, न्यू इंजन कराने के बाद भी, जबकि आपने क्रैंक कनेक्टिव रोड भी इसमें ओरिजिनल काम कराया है, पिस्टन भी न्यू है, उषा कंपनी का अच्छा पिस्टन है और बहुत से जो भी काम होता है इंजन में सब ओरिजिनल हुआ है, लेकिन बाइक स्टार्ट होने के बाद गाड़ी में टिक टिक जैसी आवाज़ आ रही है। और आवाज़ आ रही है वो सिलेंडर किट के पास से, जहाँ पर पिस्टन होता है हमारा, वहाँ से आवाज़ आ रही है। तो इसी ट्रिक के बारे में आज हम बात करने वाले हैं दोस्तों। तो सलमान अब्बासी भाई, हम आपसे कहना चाहते हैं, अगर आप मैकेनिक हो तो और भी अच्छी तरह समझ जाएंगे हमारी बात को। आपने पूरा काम करा लिया, लेकिन आपने जो ध्यान रखने वाली बात है वो ये है, स्प्लेंडर प्लस का जो हेड है आपको उसको देखना है कि जो इसकी केम होती है, मैं आपको दिखाता हूँ। ये केम है, इसका एक बैरिंग निकला हुआ है, सेकंड पड़ा था मेरे पास, तो मैं आपको बता रहा हूँ वीडियो में। आपको सबसे पहले हेड की जो केम होती है उसको चेक करना है कि अगर वो घिसी हुई होगी या कट रही होगी, गाड़ी जैसे ज़्यादा पुरानी हो जाती है तो ये कट जाती है, ऑयल अगर नहीं ऊपर पहुंचता। तो भाई आपको ये ध्यान रखना है कि आपके जो केम के बैरिंग है, केम शाफ्ट के जो बैरिंग है वो सही है। अगर प्ले है उसमें तो आपको चेंज करना पड़ेगा, उसका कोई फ़ायदा नहीं होगा कि आपने जो पीछे काम करा है ओरिजिनल सारा, क्रैंक भी कनेक्टिव रोड डलवा दी है, पिस्टन भी न्यू और ओरिजिनल है, यानी कि सारा काम ओरिजिनल है और आपने केम छोड़ दी, तो यही सबसे बड़ा फॉल्ट है। इसकी आवाज़, अगर ये आवाज़ करता है तो ये टिक टिक की आवाज़ इसकी आती है और इसकी आवाज़ हेड में नहीं आएगी, इसकी आवाज़ सिलेंडर किट के पास से आती है, जो जहाँ पे हमारा पिस्टन चलता है। तो आपको इस चीज़ का ध्यान रखना है मेरे भाई। और ये तो हुई इसकी बात, और मैं आपको दिखाता हूँ न्यू। अगर आपको न्यू केम लेनी पड़ेगी आपको, तो उसमें क्या होगा, बहुत से भाई क्या करते हैं भाई, खाली केम ले लेते हैं इसकी, सिंगल केम बैरिंग अलग से। तो आप ऐसा ना करें। अगर आप न्यू इंजन बांधते हैं, सारा काम ओरिजिनल करा लेते हैं और न्यू इंजन बांधते हैं आप, तो पूरी केम का इस्तेमाल करें मेरे दोस्त। इसके अंदर दोनों बैरिंग और शाफ्ट आएगी। अगर आप क्या करोगे कि भाई शाफ्ट हमारी थोड़ी सही है और हमने बैरिंग बदल दी इसके, तो इसका जो कॉम्बिनेशन है वो सही नहीं आएगा। तो आपको इस चीज़ का ध्यान रखना है दोस्तों। आप जब भी गाड़ी में कार्य कराएं, जब इंजन में मान लीजिए अच्छे पैसे लगते हैं इंजन होने में, ओरिजिनल काम में, तो इस केम का बिल्कुल ध्यान रखें। केम और रोकर बिल्कुल हमारे गाड़ी के फिट होने चाहिए। तो इसकी जो आवाज़ आ रही है टिक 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 सिलेंडर किट के पास से, वो सिर्फ बैरिंग की आवाज़ है मेरे भाई। बैरिंग के अंदर प्ले है बहुत ज़्यादा, इसलिए बैरिंग आवाज़ कर रहे हैं। और जो बैरिंग की आवाज़ होती है वो हेड में नहीं, सिलेंडर किट के पास से आपको दिखाई देगी। यानी कि आप सोचेंगे कि भाई हमने तो न्यू वो करा है पिस्टन और फिर भी ये पिस्टन आवाज़ कर रहा है, तो कोई घबराने वाली बात नहीं है। इसमें सिर्फ यही फॉल्ट है कि इसमें केम शाफ्ट की कमी है। आप जो आपकी गाड़ी है, आपकी मैंने कमेंट पढ़ी है स्प्लेंडर प्लस की आप बात कर रहे थे, आप इसमें केम शाफ्ट का ही इस्तेमाल करें। और अगर आपकी केम सही है, आपको दिखता है कि भाई केम सही है, कि ज़रा से भी कट नहीं है, कोई निशान वगैरह नहीं है, तो आप इसमें बैरिंग लगवा सकते हैं। एनबीसी और अपने एसकेएफ बहुत अच्छे बैरिंग है, ओरिजिनल बैरिंग है, बढ़िया लाइफ है, तो दोनों बैरिंग डलवाएं। और अगर आपको दिख रहा है कि केम कट रही है, इसकी जो केम होती है ये यहाँ से कट जाती है, यानी कि रोकर में प्ले बहुत ज़्यादा बन जाती है, जिसकी वजह से गाड़ी का जो पिकअप होता है वो भी ख़त्म हो जाएगा, कम होगा। पिकअप तो होगा लेकिन वो कम हो जाएगा। जो न्यू इंजन बांधते हुए लाइफ मिलनी चाहिए, जो पिकअप आना चाहिए उसके अंदर, वो नहीं रहेगा। तो आपको मैं तो ये सलाह दूंगा कि भाई आप
जब भी इंजन का काम कराएं आप इसमें केम साफ पूरी की पूरी डलवाए बेरिंग समेत। तो इसका तो सोल्यूशन यही है मेरे भाई। और बाकी आप इस काम को करके बताएं मुझे कमेंट में सलमान भाई कि अगर आप मैकेनिक हो तो मुझे बताना कमेंट में, कमेंट करके बताइए कि आप मैकेनिक हो या फिर कोई कस्टमर है जो किसी मैकेनिक के पास गए थे। तो मैं सोल्यूशन बता रहा हूँ ये नंबर 1 है बिल्कुल एकदम। आपको बेरिंग डालते ये केम साफ डालते सारा प्रॉब्लम दूर हो जाएगी। जो भी आवाज़ है टिक टिक पिट पिट सब खत्म कर देगा। क्योंकि शक इसलिए नहीं कर सकते कि आपने ओरिजिनल काम करा है सारा। तो आपको इस चीज़ का ध्यान रखना होगा मेरे भाई। और इसकी जो केम है इसमें 2 आती है दोस्तों। ये है लोकल, ये मार्केट में करीबन ऐसी है कोई 150 रुपये की लपेट में। तो आपको इसका इस्तेमाल ना करें। ये लोकल है तो इस पर कोई मार्का वगैरह भी नहीं है, सिर्फ क्या लिखा हुआ है होंडा केम साफ 1 पीस इस पे है। लेकिन ये इसकी ओरिजिनल है। ओरिजिनल कंपनी बहुत है, वो कंपनी है, वैरोक कंपनी है, बहुत कंपनी है ऐसी, लेकिन ये कंपनी भी बहुत अच्छी है। इसे हम इस्तेमाल कर लेते हैं, बहुत ही अच्छी लाइफ है, रिजल्ट है इसका। EKR कंपनी है ये, तो आप इस कंपनी का इस्तेमाल कर सकते हैं, बहुत ही अच्छी चीज़ है। तो दोस्तों मैं इसी बात को कहूँगा कि सलमान भाई आप अपनी बाइक में ये सोल्यूशन करवाएं, इसमें केम साबट बदलें और फिर हमें ज़रा कमेंट में बताना कि भाई आवाज़ गई है या नहीं। तो हमारी वीडियो आपको अच्छी लगे तो लाइक करें, हमारा चैनल सब्सक्राइब कर लें और अपने दोस्तों में शेयर कर दें।